नमस्कार दोस्तों। मौसम बदल रहा है और ऐसे ही वायरस भी फैल रहा है। जी हाँ दोस्तों, जब मौसम आता है बरसातों का, रेनी सीजन जिसे हम कहते हैं, मानसून के दौरान, या आजकल का मौसम जैसे कि गर्मी से सर्दी में जा रहे हैं, तो ऐसे मौसम में, इन कंडीशंस में वायरल इन्फेक्शंस बहुत जल्दी फैलती हैं, बहुत जल्दी स्प्रेड होती हैं। तो दोस्तों आज बात करेंगे हम वायरल इन्फेक्शंस की, स्पेशली कोल्ड एंड फ्लू जिसे हम बोलते हैं, इन्फ्लुएंजा वायरस क्यों फैलता है, कैसे स्प्रेड होता है और उससे कैसे बचाव कर सकते हैं। कुछ टिप्स डिस्कस करेंगे और कुछ प्रिवेंटिव मेडिसिन होम्योपैथी में डिस्कस करेंगे टू प्रिवेंट फ्रॉम कोल्ड एंड फ्लू कंडीशंस, इन्फ्लुएंजा वायरस। सबसे पहले इसकी समझना जरूरी है कि दोस्तों ये वायरस कहाँ से फैलता है, कैसे स्प्रेड होता है, हम इससे कैसे बचाव कर सकते हैं। जैसे मौसम बदलता है इस कंडीशन में, जैसे कई बार सूर्य देवता नहीं निकलते कई दिन, तो इन कंडीशंस में वायरल जो है इन्फेक्शंस बहुत जल्दी फैलती हैं, वायरस का ये स्प्रेड होता है ऐसी कंडीशंस में। तो इसमें जो सिम्टम्स आते हैं सबसे पहले वो देखने लायक हैं कि सबसे जैसे पहले हेडेक रहता है, सिर में बहुत दर्द रहता है, आंखों में जलन रहती है, गले में खराश रहती है, नाक से पानी आ सकता है, ये फ्रंटल जो है पेन रहता है, साइनस वाले पार्ट पेन करते हैं। फिर बॉडी एक्स शुरू हो जाते हैं और शाम तक बुखार का रूप ले लेते हैं, फुल फ्लेज्ड फीवर हो जाता है। तो ये सिम्टम्स आते हैं इन्फ्लुएंजा वायरस के, इन्फ्लुएंजा के। तो ऐसे हम कैसे स्प्रेड कैसे होता है, इससे कैसे बचाव कर सकते हैं, उसके लिए पहले ये समझना जरूरी है कि स्प्रेड कैसे होता है, फैलता कैसे है। दोस्तों ये ड्रॉपलेट इन्फेक्शन या कॉन्टैक्ट से फैलता है एक दूसरे से। जैसे एक बंदे को, फैमिली में किसी को वायरल इन्फेक्शन हो गया है, तो देयर आर मेनी चांसेस के बाकी जो फैमिली मेंबर्स हैं वो बहुत जल्दी इसके ग्रस्त में आ सकते हैं, ये कैच कर सकते हैं वायरल इन्फेक्शन, स्पेशली जिनकी इम्यूनिटी वीक है, चाहे वो बच्चे हैं या बुजुर्ग हैं। तो वायरल इन्फेक्शन बहुत जल्दी वो कैच कर सकते हैं, वो एक बंदे से पूरी फैमिली में स्प्रेड आउट हो सकता है। फैमिली क्या, ये तो पड़ोस में किसी के अगर हम कॉन्टैक्ट आए, जाके हैंडशेक ही किया, हाथ मिला लिया, उससे ही कॉन्टैक्ट से ये वायरल इन्फेक्शन स्प्रेड हो सकता है। ऐसे करते करते पूरे शहर में, पूरे स्टेट में फैल सकता है, एपिडेमिक फॉर्म ले सकता है। तो इन दिनों में वायरल इन्फेक्शन इस तरह से स्प्रेड होता है, बहुत जल्दी स्प्रेड होता है, क्योंकि ये कॉन्टैक्ट से स्प्रेड, ड्रॉपलेट इन्फेक्शन, जैसे कोई बोल रहे हैं हम, तो सलाइवा के जो ड्रॉप्स हैं जो हमें नहीं दिखते नॉर्मली, ड्रॉपलेट्स जो हैं, वो अगर किसी के कांटेक्ट में आ जाए इन्फेक्टेड पर्सन के, तो वो कैच कर सकते हैं वायरल इन्फेक्शन। किसी के कोई इन्फेक्टेड सोर्स, जैसे कोई हैंकी यूज कर ले, रुमाल से, कोई टॉवल से या हैंडशेक से ही स्प्रेड हो जाता है। और इससे हम कैसे बचाव कर सकते हैं, ऑब्वियसली सबसे पहले तो उस कांटेक्ट में नहीं आना, कांटेक्ट से अवॉइड कीजिएगा। कोई मजबूरी है तो ज़रूरी है कि हम अपना फेस, माउथ और नोज को कवर करके रखें। कोई मास्क है, अदरवाइज रुमाल से कवर करके रखें। और अवॉइड कीजिएगा कोई क्राउडेड प्लेसेस, पब्लिक प्लेसेस में जाना अवॉइड कीजिएगा। अगर कहीं इन्फेक्शन कैच कर सकते हैं हम ऐसे केसेस में, तो हाथ में हैंड्स अपने क्लीन रखिए, हाइजीन का ख्याल रखिए, नीट एंड क्लीन रखिए हैंड्स को। बच्चों का ख्याल रखना कि उनके नेल्स ट्रिम्ड रहें, हैंड्स क्लीन रहें। सैनिटाइजर का हम यूज कर सकते हैं वाइल ट्रैवलिंग। और सबसे बेहतर है कीप योरसेल्फ कवर्ड। कोई खांसी करके, जैसे हम खुद भी कफ करते हैं, तो उसके साथ ही हमें हैंड्स वॉश कर लेने चाहिए, हाथों को वॉश कर लेना चाहिए। बहुत जल्दी स्प्रेड होता है ऐसे इन्फ्लुएंजा वायरस। तो दोस्तों इसके सिम्टम्स डिस्कस किए हमने, इसको कैसे बचाव करना है, और ये जितना हो सके अवॉइड कीजिएगा ऐसे पब्लिक और इन्फेक्टेड प्लेसेस से, और कीप योरसेल्फ क्लीन। और सबसे बेहतर उपचार इस होम्योपैथी में अवेलेबल है। एक तो प्रिवेंटिव हम मेडिसिन डिस्कस करेंगे, और सेकेंडली ज़्यादा से ज़्यादा फ्लूइड इनटेक कीजिएगा, और रेस्ट इज़ अ पार्ट ऑफ ट्रीटमेंट, ऐसे समझ लीजिए। तो सबसे पहले ज़रूरी है कि अगर इन केस किसी को फैमिली में हो जाता है कोल्ड एंड फ्लू, इन्फ्लुएंजा, तो सबसे बेहतर मेडिसिन है, सबसे पहले तो जिसको हुआ है उसे इन्फ्लुएंजिनम नाम की दवा आती है, वो हमने देनी है 30 पोटेंसी में, हर 2 या 1-2 घंटे बाद उसको डोज देनी है। और जो बाकी फैमिली मेंबर्स जिन्हें नहीं हुआ, जो अनअफेक्टेड हैं, उन्हें आर्सेनिक 3x की डोज हम दे सकते हैं दिन में 3 बार, सो दैट ये फर्दर स्प्रेड ना हो फैमिली में और बाकी बचे रहें इन्फ्लुएंजा वायरस से। अब दोस्तों बात करेंगे प्रिवेंटिव मेडिसिन क्या है इसकी। इन्फ्लुएंजिनम नाम की मेडिसिन है, 200 पोटेंसी में हमने लेनी है। इस दौरान जब ये पीरियड चल रहा है इन्फेक्शन का, इस दौरान थ्रू आउट हमने ये लेनी है मेडिसिन। कैसे लेनी है ये थोड़ा समझना जरूरी है। इन्फ्लुएंजिनम 200 के सिर्फ 2 ड्रॉप्स लेने हैं मॉर्निंग में, और वो लेने हैं केवल 3 दिन के लिए। जैसे कि संडे, रविवार को सुबह 2 ड्रॉप्स जीभ पे ले ली हमने इन्फ्लुएंजिनम
200 के। वैसे ही मंडे मॉर्निंग में एक बार मॉर्निंग में 2 ड्रॉप्स जीभ में ले लिए। ऐसे ही ट्यूसडे मंगलवार को मॉर्निंग में एक बार 2 ड्रॉप्स जीभ में ले लिए। सोमवार रविवार सोमवार और मंगलवार 3 दिन ले लिए। उसके बाद नेक्स्ट मंगलवार को फिर लेंगे, फिर नेक्स्ट मंगलवार को लेंगे। ऐसे वंस अ वीक लेते रहिए थ्रू आउट दिस पीरियड। ये इन्फेक्शन जब तक फैल रही है, इस दौरान जब तक मौसम बदल रहा है या रेनी सीजन चल रहा है, इस दौरान लगातार लेते रहिए। ये है हमें इन्फ्लुएंजा वायरस से बचाव करेगा, कोल्ड एंड फ्लू से बचाव करेगा, और ये हमें इन्फेक्शन नहीं होने देगा। ये है प्रिवेंटिव मेडिसिन इन्फ्लुएंजा से बचाव की, कोल्ड एंड फ्लू से बचाव की। ये बहुत ज्यादा जरूरी है। ये दोस्तों एक तरह की वैक्सीनेशन का काम करती है। एलोपैथी में जैसे वैक्सीनेशन सुनी है, तो ये होम्योपैथी की एक तरह से वैक्सीनेशन का काम करती है। इन्फ्लुएंजिनम 200 वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मेडिसिन। थ्रू आउट दिस पीरियड हम ये इसको ले सकते हैं। परिवार में सबको ये डोज दीजिए सो दैट ये हम वायरल इन्फेक्शन से बचाव रखें। तो दोस्तों ये प्रिवेंटिव मेडिसिन थी। नेक्स्ट हम क्यूरेटिव मेडिसिन की बात करेंगे, मे बी नेक्स्ट वीडियो डालेंगे। जे अगर इन केस किसी को वायरल इन्फेक्शन पूरी तरह से जकड़ा गया है, कोई जिसको पूरा फ्लू की इन्फेक्शन हो गई है, इन्फ्लुएंजा की वायरस की इन्फेक्शन हो गई है, उस केस में कौन कौन सी मेडिसिन देनी है सो दैट हमें फर्दर स्प्रेड ना हो और उसको जल्दी से जल्दी आराम आए, रिलीफ लगे, वो हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। बात करेंगे क्यूरेटिव मेडिसिन। इस वीडियो में ख्याल रखना है हमने ये चीज़ों का, हाइजीन का कैसे अवॉइड करना है, और ये प्रिवेंटिव मेडिसिन लेनी है इन्फ्लुएंजा से बचाव के लिए। तो दोस्तों अपना ख्याल रखिए, हाइजीनिक खाना रखिए, आस पास अपनी सराउंडिंग्स क्लीन रखिए, कीप योर सेल्फ क्लीन, कीप योर सेल्फ टाइडी। बच्चों का ख्याल रखिए, इम्यूनिटी उनमें बहुत वीक रहती है, तो ये क्लेanलीनेस से रिलेटेड है सब। तो टेक केयर ऑफ योर हेल्थ, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।